ग्रैबनिक्स का 100 इंच एक्सटेंडेबल माइक्रोफाइबर डस्टर घर की सफाई को बहुत आसान बना देता है। इसका स्टेनलेस स्टील पोल स्ट्रॉन्ग है और पूरा 2.5 मीटर तक एक्सटेंड हो जाता है, जिससे हाई सीलिंग्स, फैंस और कॉर्नर्स आराम से साफ हो जाते हैं बिना लैडर चढ़े। इसका माइक्रोफाइबर हेड सॉफ्ट और सुपर बेंडेबल है, जो किसी भी एंगल पर एडजस्ट होकर डस्ट खींच लेता है। ब्लाइंड्स, लाइट्स, एसी वेंट्स, वॉल्स हर जगह काम आता है। सबसे अच्छा हिस्सा, इसका हेड डिटैचेबल है और सिंपल पानी से धुलकर फिर नया जैसा हो जाता है। हैंडल पर दिया गया हैंगिंग होल स्टोरेज को आसान बनाता है। ओवरऑल घर की डीप क्लीनिंग के लिए ये डस्टर ग्रैबनिक्स से लिया हुआ सबसे यूजफुल टूल है।